हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने एक्वेरियम के लिए इंटरनल फ़िल्टर के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो कि सोबो कंपनी का है, जिसका मॉडल नंबर WP1200F है। ये 15 वाट का है, लेकिन काफ़ी पावरफुल ये फ़िल्टर है, जो कि 60 से 70 लीटर पानी के फ्लो के लिए सफिशिएंट है। ये सोबो एक अच्छी कंपनी है जो कि एक्वेरियम के डिफरेंट डिवाइस को बनाती है, जैसे हीटर हो गया, जैसे ट्यूब आते हैं इसके, जो लाइट्स हैं इसके आते हैं, फिल्टर्स आते हैं डिफरेंट मॉडल के, डिफरेंट कैपेसिटी के। आज मैं इसका अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाऊंगा, इसे लगा के भी आपको दिखाऊंगा। तो मैं इसे खोल रहा हूँ। इसे मैंने अमेज़न से मंगवाया है, जो कि अभी डिलीवर हुआ है। इसे मैं अभी खोल के आपको दिखा रहा हूँ इसके अंदर क्या क्या आइटम उन्होंने दिया है। ये है एक ट्यूब, जो कि एयर के ऑक्सीजन को हमारे एक्वेरियम में लाएगा। ये दूसरा इंड जो है, ये वाला इंड, ये वाला हमारे ओपन रहेगा, जो एक्वेरियम से बाहर लटकता हुआ रहेगा। और ये जो इंड है, ये इंड हम इसमें लगाएंगे। मैं इसको लगा निकालता हूँ। ये रहा हमारा फिल्टर, जो कि काफ़ी बड़ा लग रहा है, क्योंकि ये 1200 इसका हायर मॉडल्स में एक है। ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे अपना जो ट्यूब है उसका एक इंड लगाएंगे, दूसरा इंड लगाएंगे। एक इंड तो बाहर की ओर लटकता रहेगा और हमारे एक्वेरियम को यहाँ से एयर मिलेगा। ये हमारा पावर हेड हो गया। ये इसका जो सरफेस में चिपका रहेगा, वो वाला पोर्शन है जो वैक्यूम क्रिएट करके सरफेस में चिपक जाएगा, और वो जिससे हमारे फिल्टर का जो मूवमेंट है वो नहीं हो पाएगा। मीन्स हमारा फिल्टर स्टेबल रहेगा और इसमें मूवमेंट नहीं रहेगी, जो कि एक अच्छी बात है। यह है सोबो। इसका आप डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। स्पेसिफिकेशन 15 वाट का है, 880 लीटर पर आवर इसकी कैपेसिटी है। मॉडल नंबर WP1200F है। इसे मैंने 260 रुपये में खरीदा अमेजन से, जो कि इजीली अवेलेबल है। आप अपने नियरेस्ट शॉप से भी जाके खरीद सकते हैं, या फिर फ्लिपकार्ट पे भी ये अवेलेबल है। इसका ये वाला पोर्शन ये फिल्टर का है, जिसके अंदर में स्पंज होता है। आप इसमें बायो बॉल्स वगैरह भी डाल सकते हैं, या फिर सेरामिक भी डाल सकते हैं। जब इसको लगाएंगे तो कुछ दिन बाद इसमें जो बेनिफिशियल बैक्टीरियाज हैं उनका एक कॉलोनी डेवलप हो जाता है, जो कि जो फिशेज के जो वेस्टेज हैं उसको डिकम्पोज करने में मदद करती है। आप इसे देख रहे हैं, ये खुलता भी है। यहाँ से आप इसे खोल भी सकते हैं। 1 सेकेंड में आपको दिखाता हूँ कैसे खुलता है ये। हम इसे ऐसे घुमा के खोल सकते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है। इसके अंदर एक स्पंज नुमा होता है, जिसको हम बाहर निकाल के क्लीन भी कर सकते हैं। ये इस टाइप का होता है, जो कि इजीली वॉशेबल होता है। आप इस इंड को भी खोल सकते हैं। तो मैं इसे फिर से लगा देता हूँ। अब मैं इसे अपने एक्वेरियम में लगाने जा रहा हूँ। इसके लिए एक इंड तो इसका जो रहेगा ट्यूब का, वो तो बाहर से लटकता रहेगा, और जो दूसरा इंड है उसको हम यहाँ पे लगाएंगे, और फिर इसको हम एक्वेरियम के सरफेस से इस इंड को चिपका देंगे। मैंने इसको अपने एक्वेरियम में लगा दिया, और आप देख रहे हैं इसका पावर हेड यहाँ पे लगा हुआ है। और ये जो ट्यूब थी, इसे भी मैंने लगा दिया है, जिसका एक इंड ओपन रहेगा और दूसरा इंड यहाँ पे है। अब मैं इसे पावर सप्लाई दूंगा, तो अब देखेंगे कैसे इसमें एयर का फ्लो होता है। अब आप देख पा रहे हैं किस तरह इसका एयर का सर्कुलेशन हो रहा है, और वाटर में ऑक्सीजन भी आ रहा है।
तो ये था दोस्तों प्रोसेस, हाउ टू इंस्टॉल internal filter into the aquarium. Thank you for watching. Thanks. Please subscribe my channel. Thank you.